أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين وقال الله عز وجل على مقام آخر إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم آمنت بالله صدق الله العظيم دروشی پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ علیک الصلاۃ والسلام آج کی یہ پاکیزہ بزم عارف باللہ نازش سنیت تاج شریعت چشم و چراغ خاندان اعلی حضرت وارث علوم اعلی حضرت حضرت علامہ الشاہ الحاج مفتی اختر رضا خان صاحب قبلہ ازہری رحمت اللہ تعالی علیہ کے ذات ستودہ صفات سے منسلک ہے آج کی پاکیزہ بزم بے شک ان کی بارگاہ ناز میں خراج محبت پیش کرنے کے لیے جماعت اہل سنت کے کئی علماء حفاظ قراء شعرا مداحان مصطفیٰ ممبر نور پہ رونق افروز ہیں جنہیں آپ سبھی حضرات جانتے ہیں تقریر کے ہمارے دو پارٹ ہیں ایک حضور تاج الشریعہ کے حوالے سے ہے اور ایک قوم کی اصلاح کے حوالے سے سبحان اللہ اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے حشر کے میدان میں حشر کے دن تمہارے گہرے دوست بھی تمہارے دشمن بن جائیں گے مگر متقیوں کی یعنی کہ اللہ والوں کی دوستی وہاں بھی کام آئے گی بے شک دنیا میں آدمی دوستی اسی سے کرتا ہے جس سے مزاج ملتا ہے عموماً اس دوست کو لوگ نکار دیتے ہیں جو وقت پہ کام نہیں آتا ہے چاہے کتنی ہی دوستی کیوں نہ ہو اگر کوئی وقت پڑنے پہ آپ کا دوست آپ کے غم میں شریک نہ ہوا تو پھر آپ اسے ہمیشہ کے لیے نیگلیٹ کر دیتے ہیں یار یہ دوستی کے لائق نہیں جو آڑے وقت میں کام نہ آئے وہ دوستی کے لائق نہیں ہوتا یہ سارے دوست الاخلا یہ خلت کی جمع ہے اس کا معنی ہوتا گہرا دوست صدیق کے معنی بھی دوست کے آتے ہیں رفیق کے معنی بھی دوست کے آتے ہیں مگر یہ وہ دوست ہیں کہ مل گئے راہ میں تو دیکھ لیا ایک نظر ورنہ پھر حسرت دیدار کی ایسی تیسی کیا بات ہے خلیل کس دوست کو کہتے ہیں کیا بات خلیل گہرے دوست کو کہتے ہیں جو کبھی بھی آپ کا ساتھ نہ چھوڑے اسے خلیل کہا جاتا ہے لیکن حشر کا میدان ایسا میدان ہوگا جہاں تمہارا وہ گہرا دوست جو خلیل ہوگا نا وہ بھی تمہارا ساتھ چھوڑ دے گا وہاں دوستی کس کی کام آئے گی اللہ والوں کی متقیوں کی پرہیزگاروں کی اللہ کے نیک بندوں کی تو ایسے دوست سے دوستی آپ کرنا چاہیں گے کہ نہیں جس کی دوستی میدان محشر میں کام آئے اس سے دوستی بنائیں گے نہیں بنائیں گے دنیا میں یار کسی کی دوستی بنی ہے دنیا بھر کے اندر کے لیے جب تک زندہ ہے تب تک کے لیے دو چار سال پانچ سال کے لیے مگر یہ دوست وہاں پہ کام نہیں آئے گا جس کو میدان محشر کہا جاتا ہے دنیا کی زندگی تو ایک سانس کی بھی ہو سکتی ہے اور 90 سال کی بھی 80 سال کی بھی سینچری تو پور ہونا مشکل ہے
इस दौर की जो पैदावार हम लोग हैं ना, डालडा यूरिया की पैदावार है, तो सैकड़ा नहीं पर विकेट गिर जाती है उससे पहले ही। तो आप अंदाजा फरमा सकते हैं कि इस दुनिया की इस लिमिटेड जिंदगी में जो दोस्त आपके होते हैं, करीबी दोस्त, जिगरी दोस्त, ये दुनिया के होते हैं, इनकी दोस्ती हश्र में काम नहीं आएगी, वहाँ काम आएगी अल्लाह वालों की दोस्ती। हुजूर ताजुश्शरिया अल्लामा मुफ्ती अख्तर रज़ा ख़ान उन्हीं मुत्तकी और परहेजगार लोगों में से हैं जिनकी दोस्ती हश्र के मैदान में भी काम आएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बरेली करामत की बुनियाद पे नहीं पहचाना गया, बरेली को दुनिया ने इल्म की बुनियाद पे पहचाना है, फजल की बुनियाद पे पहचाना है, तकवा की बुनियाद पे पहचाना है, परहेजगारी की बुनियाद पर पहचाना है। बहुत सारे लोग हैं जिनको पहचानवाने के लिए पैसा दे दे के जलसे करवाए जाते हैं, मगर बरेली वो एक ऐसा मशरब, एक ऐसा सुन्नियत का मरकज है जो जलसों से नहीं पहचाना गया है, खुदा की करम नवाजियों से पहचाना गया। और सिर्फ बरेली में नहीं, पूरी दुनिया में जहां भी अहले ईमान बसता है उसके दिल में बरेली के इमाम अहमद रजा की लिखी हुई किताबों की इबारतों की महक जरूर पाई जाती है। हम बरेली को यूं ही नहीं मानते हैं, इमाम इश्क को मोहब्बत सरकार आला हजरत को पहचाना गया उनकी किताबों से जो उन्होंने लिखा, और हुजूर ताजुश्शरिया को पहचाना गया उनकी किताबों की तरबीज इशाद करने की, करामतों से नहीं। जरा उनकी दीनी इस्तेकामत तो देखें आप, हम भी बड़े अजीब और गरीब लोग हैं, ये सुन ले फलाने मुर्दा जिंदा, कसम खुदा की जिंदाबाद जिंदाबाद। अरे ये भी तो सुनो दोस्तों, ये दम उनके अंदर कहां से पैदा हुआ कि मुर्दों को जिंदा कर देते हैं? ये कैसे लोग हैं जिनके रुखे जेबा को देखने के बाद लोग कलमा पढ़ लेते हैं, ये कैसे लोग हैं जिस रस्ते से चल निकलते हैं जमाना बाजाबता तौर पर झुंड की शक्ल में उनके पीछे चलता है। हमने देखा है शहर मक्का में, शहर मदीना में बहुत सारे पीरों को फिरते हैं मीर खार, कोई पूछता नहीं था। हाँ, कई पीरों को देखा मैंने जो इनके पीछे आगे पीछे हमारे इलाके के लोग घूमते रहे, कोई पूछता ही नहीं। कसम खुदा की इमाम अहमद रजा के कछार का ये शेर जिसे अख्तर रजा अजहरी कहा जाता है ना, मक्के में हो या मदीने में लोग झूमते हुए आते हैं, इजाजत दीजिए हदीस के, इजाजत दीजिए खिलाफत दीजिए, ये कीजिए, आगे पीछे अजहरी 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 अजहरी, क्या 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 जलवे हुजूर ताजुश्शरिया के यार। अपने तो अपने, बेगानों ने भी उनकी बाजाबता तौर पर इल्मी मकाम का लोहा तस्लीम किया है। तो दुनिया ने उन्हें करामतों से नहीं पहचाना है, वो शायर भी हैं, वो आलिम भी हैं, फाजिल भी हैं, आलिम भी, कारी भी, मुसन्निफे कुतुबे कसीरा भी हैं, अरबी में भी अशार लिखते हैं, फारसी में भी लिखते हैं, इंग्लिश में भी आपकी किताबें मौजूद है, पर जस्ता कमाल यह कि जिस इलाके में जाते हैं वहां की जबान कुदरती तौर पर अल्लाह उन्हें अता फरमाता है और वो उस जबान में गुफ्तगू फरमाते हैं। ये ईसाद बजोरे बाजू नीस ताना बख्शत खुदाए बख्शिंदा, हम दुनिया की किसी खानकाह से नहीं पहचाने जाते हैं, हम पहचाने जाते हैं तो बरेली शरीफ की खानकाह से पहचाने जाते हैं। जी, और जितने लोग पहचाने गए हैं वो बरेली से पहचाने गए, वो कहीं के भी हो, अजमेर हो कछौछा, मारहरा हो कि बिलग्राम, इनकी फजीलत अपनी जगह मुसल्लम, मगर पहचाने गए हैं तो बरेली के कलंदर को। हमने यूं ही नहीं आला हजरत माना उन्हें, हमने यूं ही ताजुश्शरिया उन्हें नहीं माना है, दम है दम। हाँ, उनके लिए पैसे देके जलसे नहीं सजाए जाते हैं, उनके लिए दुनिया दिल बिछाती है दिल। हाँ जी, मसलके आला हजरत क्या है? अल्लाह उसके रसूल के दोस्तों से दोस्ती करना,
अल्लाह और रसूल के दुश्मनों से दुश्मनी करना। अल्लाह का शुक्र है हम इस पे 100% आमिल हैं जी। कोई भी मुल्क का हिंद वहाबी देवबंदी ये साबित नहीं कर सकता कि हमने कभी भी उसे सलाम किया, ना हमने किसी वहाबी देवबंदी के यहाँ कभी खाना खाया, ना उनका जबीहा खाया। हमें हम मक्के मदीने गए वहाँ भी नहीं खाते हैं यार, बगदाद करबला गए तो अपने हाथ से हम मुर्गा ज़िबा करके लाते थे और बकरा तब पकवा के खाते थे। क्या बात है, हैं कुछ बंदे जो जने कैसी कैसी फेंकम फाँक किया करते हैं, शमजुद्दीन ने ये कह दिया, शमजुद्दीन ने वो कह दिया, और ये कह दिया कि हम वहाबी का जबीहा खाते हैं। सबसे पहला जवाब ये है कि लानतुल्लाही अलल काज़िबीन, झूठों पे अल्लाह की लानत और फटकार है। दूसरा जवाब है कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम असली बाप की औलाद हो कि शमसुद्दीन ने कभी ये कहा है, एक सेंटेंस लाके बता दो कि शमसुद्दीन ने कहा हो कि वहाबी का जबिया मैं खाता हूं या किसी को खाना चाहिए। वहाबी का जबिया हमारे नजदीक मुर्दार है, मुर्दार है, मुर्दार है। और अल्लाह का शुक्र एहसान है हमने 5 बच्चों की शादियां अपनी करी है ना, परछाई नहीं आई है शादी करीब किसी वहाबी की। कुछ लोगों ने कहा भी था कि हम बगैर बुलाए आ जाएंगे, मैंने कहा जिस हाल में देख लिया ना, अगर लुकमा तुमने तोड़ रखा तो कसम खुदा की उसको मुंह में नहीं जाने देंगे हम उस तरह के सुन्नी। हाँ, चमचागिरी करने वाले सुन्नी नहीं है, और इसी हैसियत से पूरे मुल्क में हमें पहचाना जाता है। आके पूछो राजस्थान के लोगों से, मैंने वहाबियों की नींद हराम कर रखी है। जर्जीज जैसे खबीस को मकराना शहर में तीसरी बार हमने घुसने नहीं दिया जब से लेके आज तक, बाजा बजा दिया उस खबीस का। अहले खबीसों के महल्ले में हमने घुस करके बाजाबता तौर पर 77 सवालात के जवाब दिए हैं, जहाँ सिर्फ एक सुन्नी का घर है। कहीं जरूरत पड़ती राजस्थान में वहाबियों का बाजा बजाने के लिए तो शमसुद्दीन जाता वहां। अब बेटे किस तरह झूठ बोलते हैं मेरे खिलाफ, तेने क्या हो गया? डर इनको यह है कि इस खित्ते में लोग पढ़ने लगे हैं, इल्म से तकलीफ लोगों को है। अब माशाल्लाह इस पूरे इलाके में उलमा की बहारें, वो भी एक से एक, कोई देखिए माशाल्लाह सकाफा से पढ़ के आए, मिसबाही कौन कौन अलीमी, बड़े बड़े काबिल काबिल उलमा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इलाके में पैदा हो गए इस 2-5-4 जिला में, जहां लोग आकर के बिछा करके चादर भर भर के ले जाते थे, ठूस ठूस के खाते थे। अब उन्होंने देखा यार इनके बच्चे पढ़ने लग गए, तकलीफ ये दुनिया को तकलीफ ये। लेकिन अब ये कारवाने शौक रुकने वाला नहीं है जी। जी पहले वैसे भी लोग कहते हैं यार क्या, हम जब पहले पढ़ के आए ना तो हमारे रिश्ता क्या यार, तुम भी मियां फकीर बन गए हो क्या? यानी लोगों ने ये क्या समझ रखा था मौलाना हाफिज बनना ये मियां फकीर लोगों का काम है? जी नहीं, इल्म हासिल करना हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। तो हमारी बिरादरी के लोगों ने बड़ा बड़ा ताना दिया, कहा यार आप भी मौलाना बन गए, मियां फकीर बन गए। अब उनको एहसास हो रहा कि नहीं नहीं गलत फैसला था हमारा। हम कहां छोटे से गांव में रहते हैं यार, लेकिन कुदरत ने क्या करम किया है, कहां का डंके बजवा रहा है मेरा रब। एहकाक हक और इब्ताल बातिल की बुनियाद पर तो बरेली इल्म से पहचाना गया है, गोरी चमड़ी की बुनियाद पर ना, तकवा से पहचाना गया है। बड़े बाप के बेटे थे इसलिए नहीं, बल्कि खुद की इल्मी काबिलियत और सलाहियत इतनी ज्यादा थी, इतनी ज्यादा थी कि दुनिया जब भी इनके सामने आई ना ताजुशरिया के सामने, उससे इस बात को इकरार करना पड़ा कि बहरहाल ये बरेली के कलंदर इमाम महमद रजा के घर का फर्द है, इसलिए इल्म व फजल का कोहे हिमालय ये भी अपने वक्त का।
सरकार मुफ्ती आजम हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास बैठ के कुछ महीने ताजुल शरिया ने फतवा नवेसी की थी, उसके बाद जामिया अजहर पढ़ने गए थे। 3 साल पढ़ा था वहाँ पर उन्होंने। इसी पीरियड में इधर वालिद का इंतकाल हो गया था, जनाजे में शरीक भी नहीं हो पाए थे। 3 साल जामिया अजहर पढ़ के आए थे, लेकिन जब वापस तशरीफ लाए तो बरेली के स्टेशन पर पूरा बरेली हुजूम करके आया था अपने उस कौमी शहजादे का इस्तकबाल करने के लिए जो पहली बार शहर बरेली से जामिया अजहर पढ़ने गया था। फूलों से लाद दिया गया था। ताजुल शरिया अली रहमा बार बार ये फरमाया करते थे, मैंने जो दिन मुफ्ती आजम हिंद की सरपरस्ती में फतवा नवेसी में गुजारे हैं, काश मैं जामिया अजहर ना जाता, इनकी खिदमत ही में रहता तो शायद जामिया अजहर जाने से ज्यादा अल्लाह फजीलतों का हामिल मुझे बना। बढ़िया ताजुल शरिया को, बस सिर्फ जिंदाबाद जिंदाबाद नहीं, पढ़ो पढ़ो, इस्लाम पढ़ने लिखने का नाम है, जहालत का नाम नहीं है। हुजूर ताजुल शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह बाज़ाब्ता तौर पर हमने देखा, हर महीने तैयबैन में भी देखा हुजूर ताजुल शरिया को। जब गुस्ल काबा का मौका आया है ना, हम भी वहीं थे हरम मक्का में। जब दुआएं मांगने लगे हैं ना, तो चारों तरफ से आशिकों का एक हुजूम था जो आहें भर रहा था और आंसू थे कि रुकने का नाम नहीं ले रहे थे लोगों के। कंडीशन थी जिधर से वो खानदाने आला हजरत का चश्मो चराग गुजरता ना, लोग पलखें बिछाते थे उसकी राह, क्योंकि आप को महसूस हो चाहे ना, उलमा जानते हैं सरकार ताजुल शरिया अली रहमा ऐसा लगता था कि आला हजरत की सारी किताबें उन्हें जबानी याद है। कौन सी इबारत किस जिल्द में किस सफहे पर कहां लिखी हुई है, जब भी कोई नाकिल फतवा लिखने वाला नकल करने वाला इबारत पूछता ना, तो बाज़ाब्ता हवाला के साथ सफा नंबर और इस इतने सतर के बाद ये इबारत मौजूद है। ये कंडीशन थी आपकी। इल्म फजल के दरिया बहाए, तकवा परहेजगारी का आलम था। हम तो जो करामत दे कि क्या करामत थी साहब, क्या करामत थी जनाब। करामतों से शख्सियतें नहीं पहचानी जाती हैं, दीन पर इस्तेकामत की बुनियाद पर शख्सियत पहचानी जाती है। अल इस्तेकामा फौकुल करामा, दीन पर इस्तेकामत ये करामत से ज्यादा फजीलत की हामिल है। ये वो लोग हैं जिन्होंने इस्तेकामत दिखाई है दीन पर, चाहे आला हजरत का दौर हो, चाहे मुफ्ती आजम हिंद का दौर हो, चाहे ताजुल शरिया का दौर हो, हर दौर में इस्तकामत पर बाज़ाब्ता तौर पर 100% गामजन नजर आए हैं ये वो लोग, जब जाके दुनिया ने बरेली का लोहा माना। ये शहर बरेली है, यहाँ जन कितने लोग मारे मारे फिरते हैं। हुजूर सैयदी मुजाहिद मिल्लत जब आते थे ना बरेली शरीफ, जब उतरते स्टेशन पे तो जूता उतार के फिर प्लेटफार्म पे पैर रखते थे, और जब तक शहर बरेली में रहते वो नालेन नहीं पहनते थे। लोगों ने कहा क्यों, कहा ये शहर मोहब्बत है, मेरे आला हजरत का शहर है, इस शहर में मैं जूता पहन के चलूं मेरी मोहब्बत गवारा नहीं करता। क्या हम भी ये शौक रखते हैं, क्या हमारे अंदर भी ये जज्बा जुनू पाया जाता है। हुजूर ताजुल शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह कि औरादो वज़ायफ में कभी भी फर्क नहीं आया है। ट्रेन जाती है तो जाने दो, क्या बात, प्लेन जाता है तो जाने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता था। लेकिन जो उनके औरादो वज़ायफ रोजमर्रा के मामूलात थे, नमाज के बाद उसे करने के बाद ही उठा करते थे। और इसके अलावा लोगों की बाज़ाब्ता तौर पर कतार लगी रहती थी मसाइले शरिया पूछने के लिए और फतों की फतवा लिखवाने के लिए। मुस्तफ्ती हजरात की बाज़ाब्ता तौर पर एक
ऐसी तभी लाइन होती थी, लोग लिख करके फतवा और खड़े रहते थे इतना करने के लिए कि हजरत इसे सुन करके और इस पर सिग्नेचर कर दे, इतने काम के सिर्फ सुन ले हुजूर ताजुशरिया। गोया के अपने दौर में सरकार मुफ्ती अख्तर रजा खान अजहरी ताजुशरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह कबूलियत के उस मंजिल पे फाइज हो चुके थे कि मखलूके खुदा उनके दस्ते नाज से दस्तखत किए हुए यानी उनके सिग्नेचर को लेने के लिए अपनी जिंदगी की मेराज समझा करते, और ये कंडीशन थी, लोग आते थे खड़े रहते थे और हजरत बैठे थे, लोग सुनाते रहते थे, हजरत सुनते रहते थे, अब इशारा फरमाते हुक्म, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, इस तरह से आपका मामूल था। आप हर महीने तैयबैन भी गए थे, कई बार गए, लगभग 5 या 6 बार तो हज फरमाया अजहरी मियां ने, उम्रा की कोई मतलब गिनती ही नहीं कितना किया है, लेकिन एक बार ऐसा हुआ था जब आप तशरीफ ले गए हज बैतुल्लाह के लिए, तो हम सुन्नी लोग उन वहबड़ों के पीछे नमाज नहीं पढ़ते। अल्लाह का शुक्र है मैं भी तकरीबन 4 बार गया हूँ हज करने के लिए, 10-11 मरतबा उमरा करने गया, मैंने कभी नमाज नहीं पढ़ी, हमारी नमाज ही नहीं होती उन बेईमानों के पीछे। और बाज़ाब्ता तौर पर एक बार तो फंस गए हतीमे काबा के पास खड़े हुए ये सोच करके कि आज देखूँ ये मर्दूद नमाज कैसे पढ़ाता है इमामुआ, तो उसी पे टेक लगाया मैंने हतीमे काबा की दीवार पर, उसको देखता रहा और जो आए लाइन में फट फट लगते रहे, अब हमको देखिए चुपचाप खड़ा हुआ नमाज की नींद नहीं माता, जो आएगा हाजी सोली अंत सोली जो हाजी सोला अंत सोली, सब नियत बात के हम देखते रहे इमाम साहब। तो जानते हो इमाम साहब जैसे दुल्हन बन के आते हैं वैसे भी रुपट्टा डाल के यूं नियत बांधने के बाद कम से कम 15 मरतबा तो माइक सही करता वो, फिर अपना दुपट्टा सीधा करता, कभी ये खुल जाए डोरी तो इसको बांधता, ये नमाज में हमने कहा यही देखने के लिए हम खड़े थे यहां पर कि तुम नमाज कैसे पढ़ते पढ़ाते, अकीदा तुम्हारा बिगड़ा हुआ ऐसे ही तुम्हारे पीछे हमारी नमाज नहीं होगी, और ये भी देखना था मुझे कि तुम नमाज पढ़ते पढ़ाते कैसे, एकदम जैसे जोकर नहीं होता है ऐसे वो हरकत करता है इमाम हरम। तो आका करीम की प्यारे दीवानों हम तो अल्हम्दुलिल्लाह वहां भी नमाज नहीं पढ़ते, तो हुजूर ताजुशरिया जब हज करने तशरीफ ले गए तो लोग ताड़ में रहते हैं ना कि कौन यहाँ नमाज पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता है, और जो लोग थोड़ा मशहूर होते हैं ना उन पर बड़ी पैनी नज़र होती है। तो क्या किया, देखा नमाज हजरत पढ़ते नहीं थे तो उनके कमरे पे पहुंच गए लोग, पासपोर्ट तलब किया, कुछ सवालात किए कि आप नमाज इनके पीछे नहीं पढ़ते, कहा भी हमारी नमाज इनके पीछे नहीं होती, नहीं पढ़ते नमाज, CID पकड़ के ले गई उन्हें, जेल में डाल दिया, आपके साथ जो लोग गए थे उनको भी उठा के ले गए। 10 दिन तक हुजूर ताजुशरिया अली रहमा को मक्के की जेल में रखा गया और शहर रसूल की जियारत करने के लिए जाने नहीं दिया गया। उस वक्त हम बंबई में इमाम थे, एहतजाज पे एहतजाज, एहतजाज पे एहतजाज, आखिरकार खबीसों ने कुछ नहीं सुनी और ताजुशरिया अली रहमा को वापस मक्का ही से हिंदुस्तान भेज दिया। तो बड़ा ज़बरदस्त जलसा मुंबई में हुआ, हम भी उसमें शरीक थे, लेकिन ये जो दिल की कसक थी ना हुजूर के शहर में नहीं जा पाए, वर्ल्ड इस्लामिक मिशन लंदन की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर UK में हुकूमत सऊदी अरबिया के खिलाफ एहतजाज हुआ और इनके खिलाफ बाज़ाब्ता तौर पे रेजोल्यूशन पास किया गया और प्रेशर डाला गया कि हुजूर अख्तर रजा अजहरी मियां क़िबला रहमतुल्लाह ताला अलैह को हरमैन तैयबैन की स्पेशली जियारत करने का परमिशन हुकूमत जारी करे। अल्लाह अल्लाह क्या बात है, जब करम के फैसले होने लगते हैं ना मुस्तफा की बारगाह नाज से तो फिर स्पेशल वीजा हुजूर ताजुशरिया के नाम 1 महीने का वीजा दिया गया, तुम जितने दिन शहर रसूल में रहना चाहते हो आके रह के जाओ, ये एजाज था हुजूर ताजुशरिया का।
लेकिन नमाज न पढ़नी थी तो न पढ़ी उनके पीछे, ये हमारा तुर्रे इम्तियाज, हमारी नमाज ही नहीं उतर उनके पीछे। तो चाहे वहां हो चाहे यहां हो या दुनिया में किसी मुल्क में हो, आपकी नमाज सिर्फ अहले सुन्नत वल जमात के पीछे होगी, दूसरे किसी भी फिरका के पीछे आपकी नमाज नहीं हो सकती। तो जब हम हुजूर ताजुश शरिया से मोहब्बत करते हैं तो हमें बेनमाजी नहीं होना चाहिए। अगर हम हुजूर अजहरमिया से प्यार करते हैं तो हमें दाढ़ी मुंडा नहीं रहना चाहिए। अगर हम हुजूर ताजुश शरिया से प्यार करते हैं तो हमारी मस्जिदें नमाजियों से खाली नहीं रहनी चाहिए, हमें गाली नहीं बकना चाहिए, हमें भी तकवा और परहेजगारी का मालिक होना चाहिए। ये मोहब्बत का तकाजा है यार, मोहब्बत का तकाजा, जिससे आप प्यार करते हैं उस रंग में रंग जाइए ना, क्यों नहीं रंगते हो? अगर ऐसा नहीं है तो आपकी मोहब्बत का ये दावा फुसफुसा है, बहुत ढीला है, दम नहीं इसमें, समझ रहे हैं? अगर उनने पूछ लिया आपसे, मोहब्बत तो हमसे बहुत करने का दावा करते थे, बड़े नारे लगाते थे, बस्ती बस्ती करिया करिया ताजुश शरिया ताजुश शरिया, मगर क्या तुमने हमारे फरमुदात पर या हमारे मामूलात पर तुमने अमल पैरा होके अपनी जिंदगी को गुजारा? क्या जवाब होगा आपका? कभी इसकी तैयारी करी हम, जवाब क्या देंगे ताजुश शरिया को? क्या जवाब देंगे सरकार मुफ्ती आजम हिंद को? क्या जवाब देंगे शेर-ए-बेश अहले सुन्नत को? क्या जवाब देंगे हुजूर मुशाहिदे मिल्लत को? क्या जवाब देंगे इमाम अहमद रज़ा को, सरकार गौसे पाक ख्वाजे पाक को, रसूल पाक को? अगर कोई जवाब है आपके पास तो जवाब देने की तैयारी कर लीजिए, और मैं यकीन के साथ कहता हूँ इसका कोई जवाब आपके पास नहीं है। कौन सा मुंह दिखाओगे उन्हें? आपके बस्ती बस्ती करिया करिया ताजुश शरिया के नारों की कोई जरूरत नहीं है, वो तो ऐसे ही बुलंदी के उस मकाम पे फाइज है जहां की बुलंदी देखने वालों की टोपियां जमी बोस हो जाती हैं। बरेली वो शहर है, मसलक आला हजरत किसे कहते हैं? क्या मसलक आला हजरत मंजर इस्लाम का नाम है? क्या मसलक आला हजरत ताजुश शरिया का नाम है? क्या मसलक आला हजरत मजहरे इस्लाम का नाम है? क्या मसलक आला हजरत जामिया जामतुर रजा का नाम है? जी नहीं, मसलक आला हजरत उस कलंदर जमाना का नाम है, उसके फरमोदात, उसके इर्शादात, उसकी लिखी हुई इबारात, जिसको देखने के बाद जिसका इल्मी कद इतना ऊंचा है, जिन्होंने इश्को वफा का पैकर बनकर के मिल्लत इस्लामिया की डूबती हुई कश्ती को साहिल मकसूद से हमकिनार किया, तो रब ने उनका कद इतना बुलंद कर दिया कि इमाम महमद रजा के उस इल्मी कद को देखने वाले जब देखते हैं तो कज गुलाहाने जमाना की टोपियां जमी बोस हो जाती हैं। मसलक आला हजरत इश्को वफा का नाम है, मसलक आला हजरत नबी रहमत की सच्ची वफादारी का नाम है, मसलक आला हजरत आका करीम के रंग में रंग जाने का नाम है, मसलक आला हजरत नबी के सुन्नतों का पैकर बन जाने का नाम है। हमने समझा शायद नारा लगाने का नाम सुन गया, जी नहीं, बड़ी भूल हमारी। और ये भी सुन लें, चाहे इमाम अहले सुन्नत का मामला हो, चाहे मेरे पूर्व मुर्शी सरकार मुफ्ती आजम हिंद का मामला हो, चाहे हुजूर ताजुश शरिया का मामला हो, इन लोगों ने दुनिया कमाने के लिए इल्म हासिल नहीं किया। जी आज तो छुटका पीर हो जाए ना तो क्या क्या गाड़ियां उसके पास हो जाए, मर्सिडीज कारें, बिल्डिंग बमले, प्रॉपर्टी खजाने जने कितने, मगर ये वो लोग हैं जिन्होंने बिल्डिंगें नहीं बनाई हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने बंगले नहीं बनाए हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने प्रॉपर्टी नहीं खरीदी है, बल्कि जो कमाया है मुस्तफा जाने रहमत के दीन पर खर्च किया है, दीन पर, दीन मुस्तफा पे खर्च किया है। सरकार ताजुश शरिया की पूरी जिंदगी कमाई आप बाजाब्ता तौर पर जामतुर रजा की शक्ल में देख सकते हैं।
आला हज़रत सरकार, मुफ्ती आज़म हिंद सरकार, मज़हरे इस्लाम, मंज़रे इस्लाम, ये वो इल्मी गहबारे हैं जिनको उन बुजुर्गों ने अपने जाती पैसे से सींचा है और कौम से जो मिला है वो सब उस पर खर्च कर दिया है। आज कोई आदमी हजरत 10 वर्ष की किताब चुरा चुरा के लिख ले ना, ओहो 5 सफ़े पे तो तकरीर लिखी जाएगी। अल्लामा रब्बानी साहब एक तकरीर आप लिख दें, अल्लामा सकाफ़ी साहब एक तकरीर आप लिख दें, शहजादे अफजलमा आप एक तकरीर लिख दीजिए, साकी साहब एक तकरीर आप लिखे। किताब है 10 वर्ष की और 15 बकर वर्ष में तकरीर है। फलाने साहब ऐसे हैं, हजरत साहब की माशाल्लाह लिखी है 10 वर्ष की किताब। इमाम अहमद रज़ा ने 1400 किताबें लिखी हैं, तकरीज नहीं लिखवाई। तकरीज वो लिखवाता है जिसे अपनी शोहरत मंजूर होती है। इमाम अहमद रज़ा तो किस काम के लिए आए थे? नबी के नाम का चर्चा करने के लिए आए थे, अल्लाह के रसूल का पैगाम आम करने के लिए आए, इसलिए तकरीज नहीं लिखवाई आला हज़रत ने। जो किताबें लिखी ना, अब तक बेशुमार किताबें ऐसी हैं जिनको छापने तक की नौबत नहीं आई है। हाँ भाई साहब, छापने की नौबत नहीं आई है। बहुत सब नजराने कमा रहे हैं साहब, पूरी तुम यहां मजार बनवा लेना, तुम वहां मजार बनवा लेना, तुम वहां बनवा लेना, कमाना खाना। जब तक मुरीद जाहिल है तब तक पीर की जिंदाबाद। इसलिए मुरीदों पढ़ो पढ़ो पढ़ो, दीन सीखो ताकि जहालत के नजर ना होने पर। प्री प्लानिंग के तहत कौम को यरगमाल बनाने की नापाक कोशिश जारी है पूरे मुल्क में। अफसोस इस बात का, ये सारा काम पीरी मुरीदी के प्लेटफॉर्म से हो रहा है। इसलिए पढ़िए, दीन पढ़ने का नाम है, इस्लाम पढ़ने का नाम है। फैक्ट है, फैक्ट हकीकत है। अंधभक्ति का नाम इस्लाम नहीं है। आंखें खोलिए, पढ़िए, फिर यकीन कीजिए और तस्लीम कीजिए, ये इस्लाम है और इसी का नाम मसलक आला हज़रत है। अगर इस्लाम को मौजूदा दौर में कोई नाम दिया जाए तो उसे मसलक आला हज़रत कहते हैं। अगर अरबी के कुरान को उर्दू के कुरान का नाम दिया जाए तो उसे कंजुल ईमान कहते हैं। आप देख रहे हैं आला हज़रत की वो शायरी जो लम याति नज़ीरु कफी नजरिन मिसले तु नशुद पैदा जाना जगराज को ताज तुरे सर सोहे। लोग क्या पढ़ते हैं? जगराज को ताज तुरे सर सो है, कुछ कहें तो तुरे सर सू है। लोगों को आता नहीं है, ये हिंदी का लफ्ज है। सो होता है क्या? जच रहा है क्या? सहरा सो सोहना है, प्यारा है, तो ये सोहे का लफ्ज है। जग राज को ताज तुरे सर सोहे, तुझको शहे दूसरा जाना। उर्दू, अरबी, फारसी, हिंदी, चारों जुबानों की शायरी ना बहर कहीं लड़खड़ा रही है, ना काफिया कहीं लंगड़ा लूला हो रहा है, ना रदीब कहीं गड़बड़ा रही है। शायरों से पूछो शायरी कितनी गड़बड़, कितनी मुश्किल जो है बहर, मतलब लाइन है। आदमी एक मिसरा कह लेता है तो दूसरा का बड़ी मुश्किल से बनता है। दिन भर सोचता है यार कैसे बैठे कैसे, साकी साहब है नहीं जाए। हाँ एक तो बन जाता है एक लाइन, दूसर की लाइन नहीं बन पाती है। तो ना खाना अच्छा लगता है, ना पानी अच्छा लगता है। हमने बहुत सारों को देखा है कि वो बैतुल खला भी जाते हैं तो बहुत देर तक बैठे थे। हजरत सोचते रहते कि ये लाइनियां कहाँ से मिल जाए। आला हजरत कैसी शायरी करते थे? जब पूछा था हुजूर आप शायरी कैसी करते हैं, वाला फरमाते हैं कि जब मैं काम करते करते यानी किताबें लिखते लिखते थक जाता हूं तो आंखें बंद करता हूं और फिर उधर से नुजूल शुरू होता है शायरी का। हमने कुरान से शायरी सीखी है आला हज़रत, हमने कुरान से शायरी सीखी है।
और जब कुरान से शायरी सीखी ना, किसी भी शायर का कलाम एक महफिल में तीन बार अगर कोई पढ़ दे रहे, यार वही पढ़ते जा रहे हो, कोई दूसरा पढ़ो ना, अल्लाह गवाह है इमाम अहमद रज़ा का कोई एक भी कलाम अगर 10 मरतबा पढ़ा जाए ना, 10 मरतबा की लज्जत 10 रंग की देगी, 10 तरह की लज्जत। हर बार पढ़ने का लुत्फ अलग होता है, सुनने का जायका अलग होता है, ऐसा लगता है कि नए नए मानी का इंकशाफ दिल पर होता है। अच्छा, जो समझता है वो भी सुभान अल्लाह कहता है, जो नहीं समझता वो भी सुभान अल्लाह कहता है। क्या लज्जत है, क्या हलावत है, यही शायरी का रंग सरकार मुफ्ती आजम हिंद के यहाँ है, और इसी रंग की हूबहू तस्वीर हुजूर ताजुश्शरिया की शायरी में भी। जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, जो पिया को भाई ना वो रागनी अच्छी नहीं। पढ़िए ही नहीं, जरूरत है कि हुजूर ताजुश्शरिया पे भी पीएचडी की डिग्री ली जाए, रिसर्च किया जाए इनकी जात पर भी। दुनिया की तारीख में जो हमने अब तक पढ़ा है, जनाजे की नमाज में इतने लोग हुजूर ताजुश्शरिया के अलावा कोई रिकॉर्ड नहीं मिलता है जी, कोई रिकॉर्ड नहीं, कुरून औला से लेके अब तक कोई रिकॉर्ड ऐसा नहीं। किसी के यहाँ कुछ ज्यादा है, किसी के यहाँ कुछ ज्यादा है, किसी के कुछ लाख हैं, इसलिए कि उस वक्त तो लाख में ही लोग हुआ करते थे, आज माशाल्लाह 37 करोड़ में हम भारतीय नागरिक हैं। तो करोड़ों की तादाद में जनाजे में शमूलियत, ये तन्हा हुजूर अख्तर रज़ा की जात है। अब किसी नाबीना मौलवी को, पीर को ताजुश्शरिया का रुतबा नहीं पढ़ने पड़ता हो तो हम क्या करें, हम क्या करें। उनके रब ने उन्हें जो इज्जतें बख्शी हैं ना, किसी के चिल्लाने से वो इज्जत खत्म नहीं हो सकती है। जो ताजुश्शरिया को रब ने मकाम दिया है, किसी के बदमाशी की बुनियाद पर ताजुश्शरिया का रुतबा वापस नहीं हो सकता है। वो उन्हीं का हक था, उन्हीं का हिस्सा था जो रब ने उन्हें अता फरमाया था। तो हुजूर ताजुश्शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह करामतें भी आपने जो है सादिर फरमाई है, और वैसे भी करामतें सादिर हो जाया करती हैं बेख्तियार, जैसा कि आंखों में प्रॉब्लम थी ताजुश्शरिया रहमा की, ऑपरेशन की नौबत आ गई साउथ अफ्रीका में, डॉक्टर ने कहा कि आंखों में दवा डालनी पड़ेगी, दवा के अंदर अज्जा क्या क्या शामिल हैं, तो मालूम ही हुआ कि इसमें कोई जुज ऐसा शामिल है जो नापाक है। ताजुश्शरिया रहमा ने कहा कि मैं ऑपरेशन नहीं करवाऊंगा, कहा फिर आंखों की बहुत दिक्कत आ जाएगी, कहा ऐसा है आप बगैर सुन किए भी हमारी आंखों का ऑपरेशन किए, तारीख गवाह है। साउथ अफ्रीका में हुजूर ताजुश्शरिया जब ऑपरेशन थिएटर में गए ना, आंखों में ना तो इंजेक्शन डाला गया ना दवा डाली गई, डॉक्टर ऑपरेशन शुरू किया और ताजुश्शरिया दुरूद शरीफ पढ़ते रहे, बगैर सुन किए हुए आंखों का ऑपरेशन हुआ है, एहसास तक नहीं हुआ, एहसास तक नहीं हुआ। लेकिन ये करामतें दरअसल, आप किसी वली को करामत से मत पहचानो, उसके इस्तकामत से पहचानने की कोशिश करो। ताजुश्शरिया का जो सबसे इनफरादी कमाल था वो ये, दीन के ऊपर सख्ती से अमल पैरा हुआ, ये इम्तियाजी शान थी आपकी। पूरे दुनिया के मुफ्ती क्या कह रहे हैं हमें इससे कुछ लेना देना ही, हमने जो समझा कुरान और हदीस की रोशनी में जो सच्चाई है, जो फैक्ट है, हम उस पर अटल हैं और कोई हमें हमारे मौकिफ से हटा नहीं सकता है। तकवा परहेजगारी का मामला हो या कोई और मामला हो, दीन पर सख्ती से अमल पैरा होना ये हुजूर ताजुश्शरिया के यहाँ दिखाई पड़ता है। हमने बहुत सारे लोगों के कदम डगमगाते हुए देखे हैं, हमने अहमदाबाद में पीरों को पिटते हुए भी देखा है, इतना दौड़ा दौड़ा के मारा, पटक पटक के पीर साहब को मारा था
कि इनको कंधे पे लेके लोग भागे थे महोदय जी को हमारी आंखों के सामने। जी अल्लाह गवाह है, ताजुल शरिया जिस रास्ते से गुजरते थे ना, हमने जब बरेली शरीफ में कई बार जाना हुआ, वहाँ रहना भी हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, तो तलबा जो मंजर इस्लाम के होते थे ना, वो कतार बांधे टकटकी लगाए देखते रहा करते थे कि कब ताजुल शरिया अपने हुजरे से बाहर निकलें और एक झलक देखने को। उर्से मुफ्ती आजम हिंद चहलम में हम मौजूद थे, सरकार मुफ्ती आजम हिंद के उर्से चहलम में लखों खा लाख का मजमा, वो अलग समा था, अलग रंग था, जब इस्लामिया इंटर कॉलेज के उस अजीम शान मजहबी प्लेटफॉर्म से स्टेज से हुजूर ताजुल शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह को बिल इत्तेफाक हुजूर अहसनुल उलमा, हुजूर मुख्तार अशरफ साहब का छौछवी, हुजूर मुश्ताक निज़ामी साहब क़िबला, हुजूर अल्लामा मुफ्ती शमसुद्दीन साहब काजी जौनपुर, हुजूर मुजाहिद मिल्लत और हुजूर बुरहान मिल्लत, ये शख्सियात ने मुत्तफ़िका तौर पर यह ऐलान किया था कि सरकार मुफ्ती आज़म हिंद रहमतुल्लाह ताला अलैह के हकीकी और सच्चे जानशीन अख्तर रज़ा अजहरी को करार दिया जाता है। ये मैंने अपने कानों सुना था, मैं उस वक्त मौजूद था उस पर। ताजुल शरिया एक अहद का नाम है, एक अंजुमन का नाम है, एक लाइब्रेरी का नाम है, एक खूबसूरत किरदार का नाम है, एक तकवा और परहेजगारी के पैकर का नाम है, इल्म और फजल के कोहे हिमालय का नाम ताजुल शरिया है। अगर उन्हें जानना चाहते हैं तो उन्हें पढ़ने की जरूरत है, पढ़िए। अल्लाह हम सबको पढ़ने की तौफीक बख्शे। तकरीर का दूसरा हिस्सा, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। बदलो अपनी हालत। अब तक नमाज नहीं पढ़ते थे सुन्नियों, तो अब नमाज पढ़ना शुरू कर दो। इस चक्कर में मत रहना कि पीर साहब हमको बख्शवा ले जाएंगे, चाहे एको नमाज ना पढ़े। बहुत मारे जाओगे अल्लाह कसम, बहुत मारे जाओ, भेजा खराब हो जाए तुम्हारा, हाँ तुम्हारे चेहरे बिगाड़ दिए जाएंगे। पांचों वक्त की नमाज को पाबंदी के साथ सुन्नी इमाम की इख्तदा में, और तुम्हें नमाज के बगैर चैन कैसे आ जाता है यार? नमाज पढ़े बगैर तुम्हें नींद कैसे आती है? ये तुम्हारी पर्सनल प्रॉपर्टी और अमानत है नमाज, इसे कोई छीन नहीं सकता है। ये बिल्डिंग माशाल्लाह खूबसूरत बन रही है, बनाए अल्लाह कामिल तौर पे पहुंचा दे इस बिल्डिंग को, लेकिन कोई गारंटी नहीं दे सकता कि जो बना रहा है वो इसमें रहने भी पाएगा कि नहीं रहने पाएगा, किसी के पास गारंटी नहीं। अल्लाह करे उन्हें रहना भी मैसर हो, लेकिन गारंटी किसी के पास नहीं जाती हो। और जैसे किसी का इंतकाल होता ना, सब टूट पड़ते हैं छीनने के लिए, कान का बुंदा उतारो, नाक का नथुना उतारो, गले का हार उतारो, अंगूठी निकालो, पाजेब छीनो, चाबी छीनो, अभी मरा नहीं बुड्ढा बुड्ढी सब छीन लेते हैं भाई साहब। इसलिए कमाई करते हो तो कमाने वाले सोच के कमाई करो, कैसी कमाई कर रहे हो? औलादों की मोहब्बत में झूठ मकार फरेब दगा करके कमाना बंद कर दो, हलाल कमाओ। इसलिए कि कमाओगे तुम बहुत ज्यादा अकेले, खाएगा पूरा खानदान, हिसाब तुमको अकेले देना है। इसलिए हो कमाई करके आने वाले ये सोच के कमा, कैसी कमाई कर रहा है? याद रखना प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, नबी के सहाबा ताबईन बुजुर्गान दीन औलियाए कामिलीन, खुद हमारे आका नमाजों की बड़ी मुहाफ़ज़त करते थे। खाना छूट जाए कोई बात नहीं, नमाज नहीं छूटती थी। वो सुना ना हज़रत अमीर मुआविया का वाक़या, एक बार शैतान ने वरगला दिया और फजर की नमाज छूट गई। इतना रोए, इतना रोए, इतना रोए
कि अल्लाह करीम ने नमाज पढ़ने से ज्यादा उन्हें सवाब उनके रोने पे अता फरमाया। दूसरे दिन सुबह जो है फिर फजर के टाइम सो रहे थे तो शैतान आया जगाने के लिए, हजरत जल्दी उठ जाइए, हजरत जल्दी उठ जाइए, नमाज का वक्त जाता जा रहा है, हुजूर जल्दी उठिए। आपने पूछा कौन हो तुम? कहा मैं शैतान हूँ। कहा तू तो लोगों को सुलाता है, जगाने क्यों आया? कहा कल मैंने सुला दिया था, आप बहुत रोए इसलिए बहुत ज्यादा सवाब मिल गया, तो आज जगा रहा हूं ताकि थोड़े सवाब मिले आपको। शैतान अलिल इंसान या दुगुम मुबीन, बेशक शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। वो नहीं चाहता कि औलाद आदम नेकियां करके जखीरे रहमत इकट्ठा कर ले, वो कोशिश में रहता कैसे इसे लंगी मार दें और नेकी के मामले में पीछे रह जाए। अकलमंद आदमी वो है जो शैतान को मात दे दे और हर काम छोड़ के सबसे पहले नमाज अदा करने जाए। मोबाइल से दोस्ती बंद कर दो, जितनी जरूरत है उतना ही मोबाइल इस्तेमाल कर लो, पगलाओ मत मोबाइल के पीछे, अकेले में चुपके चुपके बैठ के गुनाहों के मंजर मत देखो वरना अल्लाह तुम्हारे आंख में जहन्नम के अंगारे भर देगा। आज एक दूसरा एक दूसरे से बेगाना है मोबाइल की बुनियाद पर, छुटके वाले भी बेगाने हैं, अब बड़के वाले हजरत बेगाने, क्या दौर आया है। घर में जितने फर्द और कैंडिडेट हैं, एक घर में अगर 10 आदमी तो 10 पगलाए बैठे कोने कोने में, अच्छा सब ऐसे छुपा के लेके नंबर कि कोई उसका मोबाइल देखने ना पाए। अबे मुजरिमो शर्म करो, शर्म, दुनिया ने तुम्हारी हया छीन ली है, वेस्टर्न कल्चर ने तुम्हारी गैरतें नीलाम कर दी। पहले तुम्हारे कपड़े छोटे किए, कपड़े बारीक किए और उसके बाद तुम्हें फिल्मी मनाजिर दिखा दिखा करके इतनी लत लगा दी तुम्हारी कि अब तुम्हें बगैर नंगी तस्वीर देखे चैन नहीं आता है। अगर यही हाल रह गया तो सुन लो कान खोल करके, आने वाले 10 साल में मुल्क का 50% नौजवान नामर्द हो जाएगा। जी बंद कर दो ये मूवी सूवी देखना, ठीक है, नातें सुन रहे हैं सुनिए, तकरीर देख रहे हैं सुनिए सुनिए, देखिए गुंबदे खजरा देखिए, काबे की तस्वीर देखिए, बैतुल मकदस देखिए, बुजुर्गों के आस्थाने देखिए, मगर मगर ये ध्यान रहे इन नज़रों के जरिए से कहीं आवारगी के मनाजिर देखने मत लग जाना, इसका भी हिसाब देना पड़ेगा और तुम्हारा और हमारा बाप भी हिसाब दे के अल्लाह से पार नहीं जा सकता। हमारी बस की बात नहीं है कि हम अल्लाह को हिसाब दे के निकल जाएं। बड़ी सख्त पकड़ होती है अल्लाह की जनाब में, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, बेशक तेरे रब की पकड़ बहुत सख्त है। हजरत उमर रज़ियल मौला ताला जब भी फरमाते हैं अगर अल्लाह ने अदल से काम लिया हशर के मैदान में तो कोई जन्नत में नहीं जाएगा, और अगर अल्लाह ने फजल किया तो सब जन्नत में चले जाएंगे। और ये भी फरमाते हैं अगर हश्र के मैदान में अल्लाह ने ये फरमाया कि हमने सबको बख्श दिया मगर एक बंदा नहीं बख्शा गया, हजरत उमर कहते हैं मुझे डर है कहीं वो उमर तो नहीं है जो बख्शा नहीं गया। फिर फरमाते हैं अगर अल्लाह ने यह ऐलान किया मैंने एक को बख्शा बकिया किसी को नहीं, तो फरमाते हैं मैं समझूंगा शायद वो जो बख्शा गया है वो उमर ही है। पढ़िए जरा किताब, हुजूर से प्यार कीजिए, आका से मोहब्बत कीजिए, सहाबा से मोहब्बत कीजिए, सरकार के फरमोदात पे अमल करने की कोशिश कीजिए। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बहुत सारे ऐसे सहाबा रहा कर जो खाना नहीं खा पाते थे, सुफा के चबूतरे पे बैठे रहा करते थे। किसी ने पूछा अबू हुरैरा से क्या करते थे तुम लोग सुफा के चबूतरे पे, तो फरमाते हैं जो हुजूर खिलाते थे वो खा लेते थे। कभी कभी ऐसा हुआ है कई कई दिन कुछ नहीं आता था खाने के लिए, बोले फिर क्या करते थे, बोले हम लोग इस ताक में रहते थे कि हमें सबसे पहले हुजूर को कौन देखता है। क्या शौक था यार, क्या शौक था, हुजूर को देखने का जज्बा,
रात रात भर जागा करते थे। हजरत अबू बकर जैसे जो है मुसलमान साहबी रसूल अफजल खल्क बादल अम्बिया वल मुरसलीन, जब नमाज इशा पढ़ लेते लोग अपने अपने घर चले जाते थे, हजरत अबू बकर निकल कर अपने घर से आते और हुजूर के चौखट पे बैठ कर इंतज़ार करते कि हुजूर कब दरवाज़ा खोलें और कब हुजूर का रुख ज़ेबा देखें। ये मोहब्बत थी हुजूर से साहबा। कोशिश कीजिए अपने आमाल सुधारिए, झूठ मत बोलें, चुगली मत करें, गीबत मत करें, गाली न बकें, हराम न खाएं। ये मुंह रब को दिखाना है। अल्लाह ने जबान दी है तस्बीह रब करने के लिए, अल्लाह ने कान दिए हैं अल्लाह के पाकीज़ा कलाम सुनने के लिए, अल्लाह ने आंखें दी हैं माँ बाप का चेहरा देखने के लिए, काबा देखने के लिए, गुम्बदे खजरा देखने के लिए, उलमा के रुख ज़ेबा को देखने के लिए आंखें दी अल्लाह ने। अल्लाह ने हमें और आपको जो है दिमाग दिया है अच्छी बात सोचने के लिए, दिल दिया है सही डिसीजन लेने के लिए। हम कैसे लोग हैं कि हम ना सही फैसला कर पाते हैं ना सही देखते हैं। अंध भक्त मत बनो आईटी सेल की तरह। अल्लाह फरमाता लकत वलकत जराना अली जहन्नम कसीरम मिनल जिन्न वल इंस लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हूना बिहा वलहुम आयुनुन ला युबसिरूना बिहा वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊना बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल उलाइका हुमुल गाफिलून। हमने बहुत सारे इंसानों जिन्नातों को जहन्नम के लिए पैदा किया है, जिसके पास दिल है मगर समझते नहीं, आंखें हैं मगर देखते नहीं, कान हैं मगर सुनते नहीं। ऐसा शख्स जो दिल रख के समझे नहीं, आंखें रख के देखे नहीं, कान रख के सुने नहीं, रब कहता है ये जानवर हैं, जानवर की तरह, जानवर की तरह। जानवर तो फिर कुछ ठीक है, बल हुम अदल, ये जानवर से गए गुजरे लोग हैं जो बात इनके पल्ले नहीं पड़ रही। उलाइका हुमुल गाफिलून, ये लोग गफलत में पड़े हुए हैं। एक सहाबी थे मदीने तैयबा में, उनका एक मकान था और बगीचा छोटा सा खजूरों का। अपने बगीचे की बाउंड्री करने लगे वो, तो दीवार जो बना रहे थे इधर से दीवार लेके आए इधर से लेके आए, तो बीच में एक पेड़ पड़ता था खजूर का जो दूसरे का था। आपने फरमाया उससे कि भाई साहब अपना पैसा ले लो या ये पेड़ मेरे हाथ बेच दो, अगर नहीं बेचते हो तो इसे खोद कर कहीं और लगा लो ताकि मैं अपनी दीवार सीधी कर लूं। मगर वो ना मानना था ना माने, उनने कहा नहीं, ना बेचेंगे ना इस पेड़ को हटाएंगे, तुम्हारी दीवार टेढ़ी होती तो होने दो। वो आए नबी की बारगाह में सहाबी, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह ऐसी ऐसी कंडीशन है और मैं अपने मकान और बगीचे के करीब में बाउंड्री बना रहा हूँ, दीवार के बीचों बीच में फलां साहब का एक पेड़ खजूर का आ रहा है, मैंने बड़ी मन्नत समाजत करी मगर वो नहीं मान रहे। सरकार मैंने उनसे कहा कि इस पेड़ को हमारे हाथ बेच दो, पैसा ले लो ताकि मैं पेड़ काट कर अपनी दीवार सीधी कर लूँ। नहीं माने वो, हुजूर मेरी दीवार टेढ़ी हो जाएगी तो बड़ा बेतुका सा लगेगा। सरकार ने उन्हें बुलाया और बुलाने के बाद आपने फरमाया तुम अपना ये पेड़ इसके हाथ बेच क्यों नहीं देते हो? उन्होंने कहा नहीं हुजूर मैं नहीं बेचूंगा। आदमी की अपनी चॉइस है। मेरे अकाल इस्लाम ने फरमाया कि अगर तुम इसके हाथ पर ये एक पेड़ बेच दोगे तो हम तुम्हें गारंटी देते हैं जन्नत में इस पेड़ के बदले में तुम्हें एक जन्नत का पेड़ देंगे। फिर भी नहीं माने वो, कहा नहीं मेरा तो यही पेड़ ठीक रहेगा, यही पेड़ ठीक रहेगा। हजरत अबद दहदह रज़ियल मौला ताला एक सहाबी रसूल थे, उनका मदीने में खजूरों का बाग था, 600 पेड़ लगे थे खजूर में, 600 पेड़। बाउंड्री की हुई थे, मीठे कुएं का पानी था उसमें और मकान बना हुआ था। वो आए हुजूर के पास, कहा या रसूलल्लाह आपने फरमाया है कि इस एक पेड़ के बदले में जन्नत में एक पेड़ मिलेगा उसे जो ये पेड़ बेच देगा। कयासुल्ला अगर मान लो ये पेड़ मैं खरीद लूं और ये पेड़ उस बंदे को खरीद कर दे दूं तो क्या ये वादा मेरे लिए भी है?
नबी ने कहा हाँ बिल्कुल। तो वो गए हज़रत अबू दहदा उस आदमी के पास, सहाबी के पास, जिसका वो एक पेड़ था। कहा यार तुम मुझे जानते हो? कहा अरे तुम्हें कौन नहीं जानता यार, अबू दहदा। कहा हाँ। कहा तुम्हारा तो बगीचा माशाल्लाह बड़ा शानदार है यार, पूरे मदीने के लोग तेरे खजूरों के बाग के खजूर का देर तक इंतजार करते हैं, सबसे बेस्ट क्वालिटी की खजूर तेरे बगीचे में आती है, कौन नहीं जानता तुम्हारे बगीचे को, बाउंड्री की हुई है, मीठे पानी का कुआं मौजूद है, तेरा मकान भी उसमें मौजूद है। हजरत अबू दहदा कहते हैं बंदे एक बार बता, वो पेड़ जो उस आदमी के दीवार के बीच में आता है, क्या उस एक पेड़ के बदले में हमारे 600 पेड़ का बागीचा तू ले ले, और वो पेड़ को भी ले ले, उस पानी के कुएं को भी ले ले, बाउंड्री को भी ले ले, मकान को भी ले ले, वो पेड़ मेरे हाथ बेच दे। तो उसको यकीन नहीं है यार, क्या तुम सच बोलते हो कि मजाक करते हो? नहीं मजाक नहीं करता हूं, सच बोल रहा हूं, मंजूर है सौदा? कहा मुझे मंजूर है। कहा जा, मैंने बगीचा तेरे हाथ में इस एक पेड़ के बदले में। बहुत खुशी खुशी हुजूर की खिदमत में आए। कहा या रसूल अल्लाह अलैहि सलातो तस्लीम, मैंने वो बगीचा अपना बेच करके एक पेड़ के बदले में वो पेड़ खरीद लिया है। अब हुजूर फरमाएं आप कि उस एक पेड़ के बदले में आपने कहा था जन्नत में एक पेड़ मिलेगा, तो क्या अब मुझे वो पेड़ मिलेगा जन्नत में के नहीं? तो हुजूर ने कहा नहीं। हुजूर अभी तो आपने फरमाया था, हमने तो अपना पूरा बगिया दे दिया उसको। नबी ने कहा मेरे सहाबी एक पेड़ नहीं, अब तुझे इतने ज्यादा पेड़ मिलेंगे जन्नत में खजूर के, जिसकी गिनती तू कर नहीं पाएगा। अब वो खुशी खुशी भागते हुए अपने घर आए, दरवाजे के बाहर से चिल्ला के बोले अरे बेगम खुश हो जाओ। बेगम ने क्या बात हुई, बड़े तेज है हमारे शोहर नामदार चिल्ला रहे, बेगम खुश हो जाओ। जल्दी दरवाजा खोला, कहा खैरियत तो शोहर नामदार? अरे कहा बेगम मैंने अपना बगीचा बेच दिया। कहा किसके बदले में? कहा एक पेड़ के बदले में। कहा वो कौन सा पेड़ है? कहा जन्नत में हुजूर ने वादा किया। तो बीबी ने कहा नारे तकबीर, अल्लाह तेरा बड़ा करम है कि मेरे शोहर ने बड़ा अच्छा सौदा कर लिया। आजकल की बीवी होती तो एक लात मारती खींच करके, पगला गए हो तुम एक पेड़ के बदले में 600 पेड़ दे दिया उसको। लेकिन नहीं, कैसे लोग थे वो जो हुजूर के वादे पर अपना पूरा बगीचा दे दिया, जन्नत में एक पेड़ के लिए पूरा बगीचा वक्फ कर दिया, दान ले ले भाई ले जा, और अपने लिए नहीं वो पेड़ खरीद करके उस बंदे को दे दिया जिसकी दीवार सीधी करनी थी। हम क्या करते हैं? अगर नाली ऐसे बहती जा रही है ना, एक इंच भी इधर उधर, चाहे 5 साल मुकदमा लड़ना पड़े मगर ये ऐसे बहेगी। 20 साल दीवानी लड़ेंगे एक इंच की जमीन के लिए। अबे पगलाए भी कौम के लोगों, तुम्हें शऊर कब आएगा? जितने लोग थे अब तक घर में, ये मेरा मकान, ये मेरा मकान, ये मेरा खेत, सब कमाए खाए और मर गए। पर दादा भी, फिर दादा आए, ये मेरा मकान, ये मेरा मेरी जमीन, ये मेरा बगीचा, ये मेरा खेत, कमाए खाए मर गए। अब अब्बा आए, मेरा मकान, मेरी जमीन, कमाए खाए जो तो भे मर गए। अब हमारा नंबर है, अब हमारा नंबर है, हम भी हमारी जमीन में किसी की जमीन नहीं है, ना तुम्हारे बाप की ना दादा की, ये जमीन अल्लाह की है। तुम मंगते हो मंगते, या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ए लोगो तुम सबके सब भिखारी हो अल्लाह के दरबार, और भिखारी को जेब नहीं देता है कि वो सीना तान के चले, अल्लाह की जमीन है थोड़ा ठीक से चल, ठीक से अगर तोंद पे चर्बी चढ़ रही है तो अपने कब्रिस्तान जाकर ये पूछ ले जो मर चुके अब तक, कैसे हो प्रधान जी खैरे से हैं? जा पूछना, चर्बी पिघल जाएगी तोंद की, जाके पूछ कितने खान साहब, कितने जी जनाब, हाँ माशाल्लाह
कितने चौधरी साहब, कितने तुर्क बरादरी के, कितने अंसारी, कितने मीर साहब, जैसे मरे कोई नहीं कहता खान साहब है डेड बॉडी, मरा मुर्दा मुर्दा मुर्दा। बड़ा फखर है ना हम फलाने साहब ढकाने साहब, साहब मिट्टी के पुतले, तुझे शर्म आनी चाहिए, शर्म कुछ नहीं है, तू आग हवा मिट्टी पानी अनासिर अरबा से तुम बनाए गए हो और तुमने मर करके इसी मिट्टी में मिल जाना है। इसलिए ज्यादा पगलाओ मत, अल्लाह ने इज्जत की जिंदगी दी है, हलाल रोजी खाओ, बुराइयों से बचते रहो, छोटे बड़े का लिहाज करो, गुनाहों के करीब मत जाओ, अल्लाह को राजी करने के लिए रातों में उठ उठ के सजदे करके रोया करो, रोया करो साथी। कभी हम रोते हैं, कब रोते हैं हम, जब बकरी मर जाए तब रोते हैं, भैंस मर गई तब रोएंगे, ओ फसल पकी हुई तैयार कटने के लिए, ओ आंधी आई तूफान आया बारिश आई पत्थर गिरे, अरे या पूरी फसल तबाह हो गई तब रोते हैं बैठ करके, अम्मा मर गई अब्बा तब रोएंगे पो पो पो। कभी अपने आप पर भी रोया करो, कभी अपने आप पर भी रोया करो, जब पूरा तेरा पूरा घर सो जाए ना, अकेले में मुसल्ला उठा और वजू कर चुपके से, और फिर अल्लाह की दहलीज़े करम पर मुसल्ला बिछा करके आंसुओं की सौगात पेश कर। डॉक्टर इकबाल कहते, मोती बना के शाने करीमी ने चुन लिए, कतरे जो टपके मेरी अरके इनफ्याल की, शर्मिंदगी का आंसू बहा करके दामन पे लगे हुए गुनाहों के धब्बों को धुलो इसको, ताकि क्लीन होकर के रब से मुलाकात करो। याद रखना, यौम ला यनफउ मालू वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। हश्र के मैदान में तुम्हारी औलाद, तुम्हारा माल तुम्हें कुछ नफा नहीं देंगे, अगर तुम्हारा दिल सलामत है तो ये सलामती का दिल तेरी निजात का सबब बन जाएगा। टटोलो अपने दिल को कि दिल सलामत है कि नहीं है। बस ये चंद गुजारिशात थी और दोनों उनवान पर तकरीबन आधा आधा घंटा मेरी गुफ्तगू हो गई है। अल्लामा सकाफी साहब भी इंतज़ार में है कि ये मौलवी कब अपनी बात ख़त्म करे, मेरा नंबर आए। मोहब्बत से आप एक दूसरे के साथ सुन्नी सुन्नी से मिलके रहे, सुन्नी अरे बोलो ना यार, सुन्नी सुन्नी से मिलके रहे। हजरत हुजूर शारहे बुखारी अल्लामा मुफ्ती शरीफुल हक साहब किबला अमजदी रहमतुल्लाह ताला अलैह हमारे शहर मकराना में आए तो उधर एक खिताब था, तो फरमाते हैं, अगर एक टोकरी में 500 टमाटर रखे हुए हैं, बिचवा में एक टमाटर सड़ जाए तो 499 टमाटर मिलके उसका रोज ऑपरेशन करें, बाईपास सर्जरी मरहम पट्टी करें और उसको निकालें नहीं उसमें से, तो क्या ठीक कर लेंगे उसको? लेकिन अगर वो अंदर रहेगा अकेला ना, अकेला रह गया वो सलावा टमाटर, तो 499 की खैर नहीं है। तो शारे बुखारी फरमाते हैं, जैसे कोई टमाटर सड़ जाए ना उसको टोकरी से निकाल के फेंक दो, ताकि 499 टमाटर बचे रहें सड़ने से। ऐसे अगर कोई देवबंदी वहाबी गैर मुकल्लिस सड़ जाए ना हमारी जमात में से कोई बंदा, तो उसको अपनी आबादी में छांट कर रख कर दो, कहीं ऐसा ना हो कि उसकी सोहबत तुम्हें भी सड़ा कर रख दे। दूर रहिए ऐसे लोगों से, समझ रहे हैं, इनसे दूर रहें। अच्छा, जैसे ही हमारे सुन्नियों के पास पैसा आना शुरू होता है ना, तो ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। जब तक गरीब था टनाटन सुन्नी था, और जब पैसे आने लगे ना तो सेकुलर बनते हैं लोग। सेकुलर समझते हैं, सेकुलर हम उसे कहते हैं जो ना मर्द होता है ना औरत होता है। तीसरा वाला कौन सा होता है जो ट्रेनिया में आता नहीं, हाँ थर्ड पर्सन जेंडर जो उसका थर्ड जेंडर ना, ताली बजा बजा के जो पैसा मांगता है, तो जो सेकुलर होता है वो उसी की तरह होता है। नहीं जी, किसी को बुरा मत कहो जी, सब ठीक है, हलवा भी ठीक है, गोबर भी ठीक है, इसका मतलब तुम ही ठीक नहीं हो। अगर कोई ऐसा मिल जाए तो दोनों को ठीक कहता हो, सुन्नी भी ठीक वहां भी ठीक, समझ जाओ कमीना यही ठीक नहीं है।
ये गड़बड़ सड़बड़ हो गया है। तो इसलिए अपने मुआशरे को ऐसे लोगों से पाक रखो ताकि कम से कम हमारा आपका ईमान महफूज रह सके। अल्लाह करीम इनसे बचने की तौफीक बख्शे, दीन व सुन्नियत पर गामजन रहने की तौफीक बख्शे और पांचों वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक बख्शे। माओ बहनों से अर्ज है कि माएँ बहनें भी सिर्फ हाँ बकरी ना चराएं, खेत में जाके बाली ना चुने, वहाँ पे इनको नमाज भी पढ़ने की ज़रूरत है। नमाज सिर्फ मर्दों पे फ़र्ज नहीं, औरतों पर भी फ़र्ज है। हमने देखा है नमाज पढ़ने की बारी आती बड़ी नहीं, वो थोड़ा वो भैंस के पास दूध तो पेशाब कर दिया, यूँ पूँछ हिला दिया तो कपड़े नापाक हो गए, दूसरा निकाल ले। इतनी बड़ी पेटी में जो 15 जोड़े भरे पड़े क्यों नहीं निकालती है? अगर कहीं शादी में जाना हो ना, हाय हाय पूछो मत। अरे गुड़िया ये कैसा रहेगा? ये 2000 वाला? अरे ये 3000 वाला रहेगा? उसी से मैच खाती हुई सैंडल, उसी रंग में रंगी हुई और सर से लेके पैर एक कलर में, हाँ ये ठीक है। अल्लाह की बंदियों कभी कभी ये कपड़े अल्लाह की इबादत के लिए निकल लगा लिया करो, हाँ अल्लाह की इबादत के लिए भी निकाल लिया करो। अपने घर में रहो ना तो याद रखो ये अच्छे अच्छे कपड़े अपने शौहरों के लिए पहना करो, भूतनी बन के मत रहो घर में। भूतनी देखा यही है, औरतें जब घर में रहेंगी ना एकदम मैरियल कुचैल है, हर दम जैसे उसमें बबरची खाने में घुसी रहती हैं काली पीली है, और जी बिल्कुल चुड़ैल की तरह बाल बिखरे रहेंगे। अब बेचारा शोहर नामदार बड़ी मेहनत से कमा उमा के आता, घर में बोला देखा भूतनी बनी हुई है। अरे शोहर के आने से पहले अच्छे कपड़े पहनो, नहा धो के खुशबू वशबू लगा करके जब शोहर घर में दाखिल हो ना, हो बिंदु के पापा ये पानी पीजिए, माशाल्लाह वेलकम वेलकम खैर मकदम। ऐसा करेंगी तो आपका रुतबा बढ़ेगा। तुम्हारा बनाओ श्रृंगार तुम्हारे शोहरों के लिए है, मेला देखने वालों के लिए नहीं है, हाँ इलाही दादा की कुट्टी पिटाने के लिए नहीं है, जुलूस में निकलने के लिए नहीं है, ताजिया बाबा को देखने के लिए नहीं है, समझ रहे हो? तुम्हारा बनाओ सिगार तुम्हारे शोहरों के लिए है। अगर तुमने अपने शोहरों के लिए एहतमाम किया अल्लाह तुम्हें बेशुमार नेकियां अता फरमाए। क्या ख्याल है आपका? एक शोहर मेहनत से कमा के आता बेचारा, दिन भर टेंशन फेंशन में मुबतला, कहीं मिली रोजी कहीं नहीं मिली। अब वो घर में आया तो देखा एक वहां पे पे कर रहा है, एक नाक यूं बह रही, दो लानी उधर बैठा हुआ है, हैं? और जी बेगम साहब आए तो बिल्कुल भुतनी बनी लगे हुए, गोबरा पात करके भी आई नहीं, कंडा वंडा यही लगा हो सारा गोबर है। अरे ठीक ठाक रहा कर अल्लाह की बंदी, घर में ढंग के कपड़े पहना कर, खुशबू लगाया कर ताकि तुझे देख के तेरा शोहर खुश हो। बाहर बहुत सारी नागिने फिरती है, कहीं ऐसा ना हो उनके चक्कर में फंस जाए बेचारा। ये हो रहा है भैया, यही हो रहा है। कदम कदम पर दीन के डकैत लुटेरे जने किस किस शक्ल में पाए जाते हैं। इसलिए जब तुम्हारे शौहर घर से बाहर काम करने जाएं तो तुम घर में मुसल्ला बिछा के अपने शौहर की खैरियत से घर में आने की दुआ मांगा करो। जी हजरत, घर में आने की दुआ मांगा करो, अल्लाह मेरे शौहर को खैरियत से घर में लेके आना। अपने बच्चों के सबक सिखाओ, अपने बाप के लिए खैरियत की दुआ मांगा करो। कभी अच्छी रोजी ढंग की मिल जाती, कभी कम मिलती है, ज़्यादा मिल जाए अल्लाह का शुक्र अदा करो, कम मिले तब भी अल्लाह का शुक्र अदा करो। कभी मुर्गा खा लिया, कभी अलुए खा लो, अल्लाह तेरा शुक्र है। इस चक्कर में रहो, अरे मेरे अम्मा अब्बा ने मेरी किस्मत कहाँ फोड़ दी, कैसे मंगते से शादी कर दी। भाई साहब ये छोड़ दीजिए बकवास, अल्लाह का शुक्र मनाओ शुक्र, और ऐसी बकवासें मत करो माँ बहनों कि मेरे माँ बाप ने कैसे मंगते के साथ शादी कर दी। अम्मा आयशा फरमाती है दो दो महीना मेरे घर में चूल्हा नहीं जलता। नबियों की नबी की बीवी है, उम्मत की माँ है, आयते तथीर जिनकी शान में उतरी है, नाजो नियम से पली थी बाप के घर में, हुजूर के घर में आई तो दो दो महीना खाना नहीं खा रही, चूल्हा नहीं जलता। हजरत अनस ने पूछा अम्मा आयशा दो महीने जब चूल्हे नहीं जलते थे क्या खाती थी आप?
फरमाती हैं खजूर चूस के पानी पी लिया करते थे, इस तरह हमने दो दो महीने गुजारे हैं। आज अगर ये नौबत आ जाए ना तो बेगम साहब दो दिन में शौहर को तलाकनामा लिख के जाएंगी, तीन तलाक तो हमको दोगे, हम तुम्हें 30 दे के जा रही हैं, जाओ तुम्हारा घर जाने, हमने नहीं रहना इस घर में, शुक्र मनाओ, ठीक है ना। और हमने देखा जब कोई थोड़ा टुनपुन हो जाती है ना मियां बीबी में और थोड़ी गुर्बत की जिंदगी होती है, अरे मेरे माँ बाप ने कैसे मंगते घर शादी कर, तेरे घर में मिला क्या मुझे, ये फटे फटे कपड़े हैं, ये देख टूटी टूटी चिराई है, चारपाई भी टूटी हुई है, ये ठेकरे दो चार बर्तन पड़े, क्या है तेरे घर में, बंद कर दो ऐसा करना। और ऐ शौहरो जब तुम घर में आओ तो फिरौन बन के मत आया करो, बाहर अगर रोजी नहीं मिली तो सारा घर में आकर गुस्सा उतारते हैं, चाहे मुर्गी पे चाहे बकरी पे, जो सामने पड़ गया उसकी खैर नहीं अगर, हाँ दरवाजा के बाहर ही अपना टेंशन वहीं खूंटी पे टांग कर फिर अंदर प्रवेश कीजिए, ठीक है ना। मेरे आका फरमाते खैरुकुम ली अहली वाना खैरुकुम ली अहली, तुम में का सबसे बेहतर आदमी वो है जिसका अखलाक उसकी फैमिली में अच्छा हो, और मैं अपने फैमिली में बहुत अच्छे अखलाक वाला हूं, ये मेरे मुस्तफा फरमाते हैं। ऐसा कुछ बर्ताव रखो अपने बीवी बच्चों के साथ में, जब तक तुम बाहर रहो तुम्हारी बीवी दुआ मांगे अल्लाह मेरे शौहर को खैरियत से घर में लाना, बच्चे दुआ मांगे मौला मेरे अब्बा को खैरियत से घर में लाना। कारून और फिरौन बन के आओगे तो बीवी क्या कहे, अल्लाह करे दिन भर बाहर ही रहे, अल्लाह करे ये रात में ही बाहर रहे, बच्चे दुआ मांगे अल्लाह करे मेरा बाप बाहर ही रहे, जब आता तूफान बन के आता है। अखलाक ठीक कीजिए, प्यार की बोली बोलना सीखिए, मोहब्बत से रहिए, घर को जन्नत बना के रखिए, जहन्नम मत बनाइए। टुन पुन तो हर एक के घर में होता ही है यार, इसका ये मतलब नहीं कि आप लठियां उठा कर दुनाई शुरू कर दीजिए, नहीं, हाँ जंग मत कीजिए घर में, औरतें वैसे ही आपकी तहवील में दी गई हैं, वमा मलकत अयमानुकुम, ठीक है ना। इनके साथ हुस्ने सलूक करें, मोहब्बत से पेश आएं, और औरतों को चाहिए अपने शौहरों के साथ इज्जत से पेश आया करें। आखिरी बात चलते चलते, एक खातून का वाकया मैंने पढ़ा हजरत, गुर्बत की ज़िंदगी गुजारती थी बेचारा, अच्छा बड़ा अजीब हाल है, ये बड़ा अहम मामला है, कुछ रहे चाहे ना रहे बेगम फरमाइश करेंगे, वो बड़का मोबाइल दे के आना, हाँ ताकि इनको फुर्सत से आंखें बिचारने का मौका मिले, दिन भर बैठी आंखें फड़ जाएंगी अल्लाह की बंदियों, छोटे छोटे, अभी बाजाबता दो तीन वीडियो भी इसी हफ्ते में आई हैं, एक बच्चा जो शायद साल भर का होगा वो पागल हो गया है वीडियो देखते देखते, हजरत सोया हुआ ना तो वो ऐसे ढूंढ रहा मोबाइल, और बाजाबता डॉक्टर बता रहा है कि पागल हो गया, इसका माइंड फेल हो गया है। आज बच्चे छोटे छोटे बच्चे हैं, बड़े बड़े चश्मे लगे हुए, क्यों लगे हुए हैं, मोबाइल की ये नापाक स्क्रीन जो है ना, इसके जरिए से जो लाइट बाहर आती है ना, उसकी वजह से बच्चों की आंखें रोशनी से महरूम हुई जा रही हैं, और डॉक्टरों ने ये तश्वीश का इजहार किया है अगर इस पर कदकदन न लगाया गया तो देश के 50% बच्चे अपने आंखों की रोशनी खो चुके होंगे। तो वो फरमा रही थी मेरे लिए ये लाओ मेरे लिए वो लाओ, बेचारा शोहर जाता मजदूरी करके आता, कहता बेगम अल्लाह ने चाहा तो फिर अच्छी रोज़ी मिल जाएगी तो हम तुम्हारी फरमाइश पूरी कर देंगे, अच्छी रोज़ी मिल जाएगी फरमाइश, रोज़ आता और रोज़ वो बेगम टॉर्चर करती शोहर को, अरे कहाँ से कमा के नहीं लाता, क्यों नहीं कमाता, तू मुझे तलाक दे दे। कभी बोरा लादता बेचारा, कभी क्या लादता, हमने दुबई में देखा है शौहर लोगों को, कसम कितनी मेहनत करते हैं लोग यार, बेचारे नाश्ता नहीं करते हजरत, ये पैसे बचेंगे तो बच्चों के काम आएंगे, और यहाँ सेठानी जब सादुल्ला नगर जाएंगी ना
तो दुकने वाला जानता है, अरे इसका शोहर कमारा दुबई में, अरे वो दुबई वाली आई है, दुबई वाली दुकानदार बोलता है, वो दुबई वाली आ गई सेठानी। इस सेठानी को पता नहीं इसका शोहर नामदार क्या क्या वहां करता बेचारा। दो घंटे के लिए किसी के बगिया में पानी डालता है, किसी का सामान कंधे पे लाद के उसे घर पे छोड़ने जाता है, बोरा अपने पीठ पे लाद करके छोड़ के आता है, समझ रहे हो, बकरियां चराता है, गाड़ी धुलता है, झाड़ू लगाता है, रोटी बनाता है पार्ट टाइम, आंखों देखी बात कर रहा हूं मैं। और सेठानी गुड्डू पापा दो ही कमा रहे हैं, अब बेटे मोटरसाइकिल लिए भर भर, पगलो तुम्हारे बाप से पूछो पैसे कैसे मिलते हैं। इसलिए बाप की कमाई को यूं मत उड़ाया करो, कदर करो पैसों की, कदर करो पैसों की, बड़ी मेहनत से पैसे आते हैं। तो वो रोज चिढ़ती थी, बेचारा शरीफ आदमी था, बेगम कर देंगे देंगे ले आएंगे, दुआ करो अल्लाह नवाज दे ठीक हो जाएगा। एक दिन वो बेचारा घर से निकला तो एक लेटर लिखा अपने बेगम के नाम, और लेटर लिखने के बाद ड्रॉ में डाल दिया, बेगम मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, खुदा के लिए मुझे छोड़ के मत जाना, मैं हर मुमकिन कोशिश करता हूँ तुम्हारे ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए और बच्चों के लिए, बेगम दुआ तुम भी करो, हम मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह रोज़ी देगा, किसी दिन तो सुरखरुई मिलेगी। ये सब लिख करके बेचारा ड्रॉ में रख के चला गया। जैसे घर से निकला तो बेगम गुस्से में थी, कहा अल्लाह करे तेरा एक्सीडेंट हो जाए। अपने महल्ले से दूसरे महल्ले तक गया था, शायद कोई कबूलियत की घड़ी थी, एक्सीडेंट हो गया उसका, मर गया। जब ये खबर उस महल्ले में पहुंची जहां उसकी बेगम रहती थी, अब वो धाड़े मार मार के लगी रोने, अरे अकबर के पापा लौटो, अरे हम नहीं कुछ कहेंगे, अब क्या खाक करना है, अब लौटेंगे अकबर के पापा। तो कभी भी अपनी जबान से ऐसे जुमले मत निकालो कि अल्लाह उसे कबूल कर ले, बद्दुआएं मत दिया करो, अपने बच्चों को भी अपने शौहर के लिए भी दुआएं दिया करो, अच्छे कलिमात अदा किया करो। कभी कभी वक्त कबूलियत का होता है, इधर जुमला निकला उधर एक्सेप्ट कर लिया गया। अब बेचारा इधर माँ बीवी ने कहा अल्लाह करे तेरा एक्सीडेंट हो गया, अभी निकला और हो गया। इसलिए सीखिए दीन, शरीफ बन के रहिए, अच्छे काम कीजिए, किसी के चक्कर में मत पड़िए, अपनी कब्र में अकेले जाना है। अंधेरा घर अकेली जान, दम घुटता दिल उकताता, खुदा को याद कर बंदे वो साथ आने वाली है। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बी व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।